तो क्या हाल चाल मेरे फेवरेट कॉर्पोरेटर। आज हमारे यहाँ पे भाई रोड कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। और भाई ये काम रोड का नहीं, सॉरी, डिवाइडर कंस्ट्रक्शन का। मतलब कि इधर की गाड़ी उधर उड़ के नहीं चल जाए, डिवाइडर थोड़े बड़े बड़े करे जा रहे हैं। और तुम्हारा भाई अपनी पूरी सेफ्टी के साथ में सीधा निकल रहा है दुकान पे। और भाई आज दुकान पहुँचते ही सबसे पहला काम मिलता है एक कस्टमर के लिए कचौरी और जलेबी लाने का, क्योंकि भाई ये हमारा प्रीमियम कस्टमर है। मैं तो खुद सोच रहा हूँ भाई, मैंने यहाँ आकर के और कुछ नहीं सीखा, बस कस्टमरों को ट्रीट करना सीख लिया कि उन्हें कैसे ट्रीट करना है। और ये सब करने के बाद में सारा काम दुकान का ख़त्म करके तुम्हारा भाई इन जंगलों वाले रास्ते से सीधा जा रहा है अपने डिलीवरी बॉय के काम के लिए। और भाई सच बता रहा हूँ, यहाँ गाड़ी चलाने में मुझे बड़ा मज़ा आता है। और यहाँ से फ्री होकर के सीधा पहुँच जाता हूँ डिलीवरी के काम पे। और भाई आज चेक करो कितना सा सामान आया है यार। अपने आज डिलीवरियाँ भी कम है, तो आज मैं जल्दी फ्री हो जाऊँगा। तो इनको फटाफट से ख़त्म करता हूँ और फिर चल देता हूँ सीधा मैं मोमो खाने। और मोमो खा पी करके पहुंच जाता हूँ सीधा घर। और भाई आज देखो तुम्हारे भाई को सोने में रात के 11 बज चुके हैं। तो चलो, अभी तो मेरे को आ रही है नींद, तो मैं अभी वीडियो एडिट करके फिर सोऊंगा। तो तुमसे मिलता हूँ कल, तब तक के लिए बाय।